यदि सर्दी खांसी से और बुखार से बचना है तो तुलसी अमृत को यूज में ले। तुलसी अमृत आपको क्या करना है, आधा ग्लास पानी लेना है गुनगुना, और सुबह खाली पेट और सोने से पहले आप इसमें 2 से 3 ड्रॉप मिलाएं तुलसी अमृत की। कुछ इस प्रकार आप तुलसी अमृत की ड्रॉप मिलाकर इसे अच्छे से मिक्स करके पी जाएं। तो इससे क्या होगा कि आपको जो बार बार कफ कोल्ड हो रहा है वो कंट्रोल होगा, फीवर तक कंट्रोल करता है तुलसी अमृत। तुलसी अमृत 5 प्रकार की तुलसी से मिलकर बनता है। 5 प्रकार की तुलसी को कलेक्ट करके उसका एक्सट्रैक्ट निकाला जाता है, जो आपकी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। इस प्रकार से आप इसे मिक्स कर लें और पी लें। तो इससे आपको बहुत ही बेनिफिट मिलेगा आपके बार बार हो रहे कफ कोल्ड और फीवर में। और साथ ही यह इम्यूनिटी बूस्टर भी है, आपकी इम्यूनिटी को तेजी से बढ़ाएगा और शरीर की एलर्जी भी दूर करता है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।